जी नमस्कार। मंदिर के दूसरे तल पर ही गंगा मैया आ गई। पहला तल, फिर दूसरा तल, दोनों तल पर माँ गंगा विराजमान। इस समय हम तीसरे तल पर हैं। अद्भुत नज़ारा। दिव्य दर्शन। मंदिर का दूसरा तल जलमग्न। अद्भुत कृपा माँ की। वही स्थान है जहाँ एक हफ्ते पहले लाखों श्रद्धालुओं की भीड़ रहती थी प्रभु के दर्शन के लिए। आज हर तरफ जल ही जल, जल ही जल। पेड़ देख सकते हैं, खंभे देख सकते हैं। ये 30-30, 35-35 फीट के खंभे जलमग्न है एकदम। लाइटें दिख रही हैं ऊपर की। जल स्तर लगातार बढ़ ही रहा है। कल्पना नहीं कर सकता आदमी कि इतना जल, इतना जल।